केशु कहता है दोस्तों कभी सोचा है कि पुरानी मूवीज में जब हीरो एक मुक्का मारता था तो डिशुम की आवाज कहाँ से आती थी। असल में रियल फाइट में तो कैसी भी आवाज नहीं आती। ये सारा खेल था फोली आर्टिस्ट का। वो लोग स्टूडियो में भारी लेदर की जैकेट्स के तकियों पर जोर से मारा करते थे, तभी तो वो मुक्का सीने पर नहीं सीधा दिमाग पर लगता था। ये डिशुम साउंड एक इमोशन है बॉस, इसके बिना एक्शन बिल्कुल फीका लगता है। तो अगली बार जब फिल्म देखो तो फोली आर्टिस्ट को याद करना और कमेंट में बताओ आपका फेवरेट एक्शन हीरो कौन है और चैनल को सब्सक्राइब कर लो।